बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज मैं एक नई वीडियो लेके आया हूँ आपके लिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप यूके में रहते हुए 1000 पाउंड तक जो है ना वो कैसे कमा सकते हैं। जी हाँ, एक वीक में 1000 पाउंड आप यूके में कैसे कमा सकते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि मैं रोज़ाना एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लेके आता हूँ। तो मज़ीद ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए जो है ना मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो आइए वीडियो का आगाज़ करते हैं। जी तो दोस्तों, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि आप यूके में रहते हुए जो है ना 1000 पाउंड पर वीक आप जो है ना वो कमा सकते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि मैं खुद एक ट्रक ड्राइवर हूँ, तो मुझे तकरीबन 4-5 साल जो है ना हो चुके हैं ट्रक चलाते हुए। तो इसमें इस इंडस्ट्री में जो है ना वो आप 1000 पाउंड तक जो है ना वो आप कमा सकते हैं पर वीक। आप वीक का जो है ना, तो इसमें करना क्या होगा। सबसे पहले तो आपके पास बी लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, फिर आपको करना पड़ेगा ट्रक का लाइसेंस। जी तो उसके लिए सबसे पहले आपको करना पड़ेगा सी लाइसेंस। सी लाइसेंस जो है ना वो छोटे ट्रक के लिए होता है। तो सी लाइसेंस करने के लिए जो है ना वो आप तकरीबन एस्टिमेटेड इसका जो खर्चा है या इसका जो एक्सपेंसेस हैं वो तकरीबन लगभग 1200 से 1500 पाउंड तक जो है ना इसका खर्चा है सी लाइसेंस करने के लिए। लेकिन जब आप सी लाइसेंस कर लेंगे तो उसके साथ साथ जो है ना वो आप क्लास उस सी लाइसेंस को जो है ना जो इधर इंडस्ट्री में ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री में इसको जो बोलते हैं ना क्लास 2 बोलते हैं। तो क्लास 2 लाइसेंस जब आपके पास आ गया तो आप क्लास 2 की जॉब भी जो है ना वो एज ए स्टार्ट आप शुरू कर सकते हैं। और साथ साथ जो है ना आप C+E का लाइसेंस भी इन दैट मीन टाइम यू कैन डू है। तो जब आपके पास सी होगा तो आप जो जॉब फाइंड करेंगे। तो जॉब मैं आपको अभी बताता हूँ कि कैसे फाइंड कर रही हैं। जी तो दोस्तों, इस वक्त हम अपने स्क्रीन पे आ चुके हैं। तो जॉब फाइंड करने के लिए जो है ना सबसे पहले आपको करना पड़ेगा ये इंडीड ऐप है, इसको डाउनलोड करना पड़ेगा। जब आप इंडीड ऐप आपके पास डाउनलोड हो गया आपके फ़ोन में, तो आप ये लिखा हुआ है जो न्यू जॉब सर्च पे जाएंगे तो साथ ही है ये लिखा हुआ है व्हाट जॉब टाइटल, कीवर्ड और कंपनी के आप कैसी जॉब जो है ना वो ढूंढना चाह रहे हैं या कौन सी जॉब ढूंढना चाह रहे हैं। इसमें आप अगर आपके पास सी लाइसेंस है तो आपने लिखना है क्लास 2 ड्राइवर। ये लिखा आ गया साथ क्लास 2 ड्राइवर आपने सेलेक्ट कर दिया। और ये लिखा हुआ है साथ वेयर, सिटी और पोस्ट कोड, ये कहाँ पे आप जो है ना जॉब ढूंढना चाह रहे हैं, किस सिटी में या आपका पोस्ट कोड क्या है। तो मैंने इधर लिखा हुआ है मैनचेस्टर, ग्रेटर मैनचेस्टर। और ये लिखा हुआ है तो आप फिर इसको जो है ना वो फाइंड जॉब करेंगे तो आपके पास जो है ना ये पूरी लिस्ट आ जाएगी जितनी जॉब वैकेंसीज हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि कुछ एप्लीकेशन हैं। ये एक कैटेगरी सी नाइट ड्राइवर, जैसे कि क्लास 2 नाइट ड्राइवर हर्मिज बोल्टन में ये ऑफ़र कर रहे हैं जो 11.49 पर आवर। और ये और है ये बड़ी में ये जो है ना वो ऑफ़र कर रहे हैं 1050 से लेके 11.50 पाउंड पर आवर। तो इसमें एवरेज जो है वो जो क्लास 2 का जो है ना रेट है वो 10 से लेके 12 पाउंड तक जो है ना वो मिल जाता है। तो जैसे कि ये भी जॉब है कि 5 से 600 पाउंड अभी। तो ये इसका जो है ना जॉब फाइंड करने का तरीका है। आप यहाँ से इंडीड से जो है ना वो जॉब बहुत ही फाइंड कर सकते हैं। चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। जी तो
आपने जैसे कि मैंने अभी आपको दिखाया कि आप जॉब कैसे फाइंड कर सकते हैं। जॉब आपको मिल गई तो इसमें जो है ना जॉब मिलना आसान है। इसमें इतनी एक्सपीरियंस की ज़रूरत भी नहीं होती, क्योंकि वो छोटा ट्रक होता है, उसमें जो है ना वो बहुत इजीली जो है ना नए ड्राइवर को भी जॉब मिल जाती है। तो जब आपको ये नई जॉब आपको ऐसे मिल जाती है किसी एजेंसी के साथ या किसी कंपनी के साथ डायरेक्ट, तो आप इतनी देर में जो है ना वो साथ साथ जो है ना वो क्लास 1 का भी जो है ना वो लाइसेंस करें। जब तक आप इसमें क्लास 2 में जॉब कर रहे हैं और साथ आप जो है ना ट्रेनिंग लें क्लास 1 की भी। क्लास 1 जो है ना वो बड़ा ट्रक है, उसको आर्टिक भी बोलते हैं ट्रक इंडस्ट्री में। तो आपको आर्टिक का जो है ना वो लाइसेंस करना पड़ेगा। उसमें सिर्फ आपको जो है ना प्रैक्टिकली करना पड़ेगा, थ्योरी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। थ्योरी जो है ना वो ही सेम होगी जो आपने सी के लिए की थी। तो उसमें इतना आपको सिर्फ जो है ना खर्चा यही है कि आपको ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी। ट्रेनिंग की कॉस्ट जो है ना वो तकरीबन आपको पड़ेगी अराउंड 800 से 900 पाउंड तक जो है ना वो आपका खर्चा आएगा। लेकिन इतनी देर में आप जो है ना वो थोड़ा एक्सपीरियंस के लिए, रोड एक्सपीरियंस के लिए क्लास 2 ट्रक जो है ना वो ड्राइव करें। कम से कम 1-2 महीना जो है ना वो ड्राइव करेंगे तो आपके पास जो है ना वो रोड का अच्छा एक्सपीरियंस हो जाएगा। और साथ साथ आपने जो है ना वो क्लास 1 का भी लाइसेंस कर लिया। तो जब आपके पास क्लास 1 का लाइसेंस आ जाए तो आप ऐसे ही जो है ना फिर जिस कंपनी में भी आप काम कर रहे हो उनके पास बड़े ट्रक भी हों और वो आपको जो है ना खुशी से वो खुद ही छोटे ट्रक से जो है ना वो बड़े ट्रक में ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो साथ वो खुद ट्रेनिंग भी जो है ना वो मज़ीद देते हैं कि साथ जो है ना कोई ड्राइवर आपके साथ जो है ना वो रूट पे आपके साथ भेजेंगे जो आपको जो है ना वो एक्सप्लेन करते हैं, थोड़ी रिवर्सिंग सिखाते हैं। जो बड़े ट्रक में क्लास 1 में जो ज़्यादा मुश्किल है ना वो है रिवर्सिंग में थोड़ा टाइम लगता है सीखने के लिए, क्योंकि वो इतना इजी नहीं है। क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि ट्रेलर कोई भी अटैच हो वो जो है ना वो अपोजिट साइड जाता है जिस साइड पे आप रिवर्स कर रहे हो। लेकिन कोई नहीं, वो भी जो है ना वो भी हो जाता है काम। ऐसे ही मैंने काफ़ी ड्राइवर जो है ना वो देखे हैं, काफ़ी अपने जानने वाले जो है ना वो मैंने देखे हैं, उन्होंने खुद जो है ना लाइसेंस किया और ऐसे ही जो है ना जॉब स्टार्ट की। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो भी जो है ना आज 800 से 1000 पाउंड जो है ना वो वीक का जो है ना वो कमा रहे हैं। तो बड़े ट्रक में क्लास 1 में जो है ना वो रेट्स जो है ना वो थोड़े डिफरेंट होते हैं और मिनिमम जो है ना वो 12 से लेकर 15 पाउंड पर आवर जो है ना वो रेट है। तो इसमें ये होता है कि ड्यूरिंग वीक जो है ना ये रेट है ना मंडे टू फ्राइडे है और वीकेंड के रेट जो है ना वो डिफरेंट होते हैं। वीकेंड के रेट डिफरेंट ऐसे हैं कि मंडे टू फ्राइडे जैसे कि 12 से लेके 14-15 पाउंड तक भी जो है ना डिफरेंट कंपनी जो है ना वो पे करती हैं। तो एवरेज जो रेट है ना वो 12-13 पाउंड जो है ना वो मंडे टू फ्राइडे जो है ना वो है। तो ये जो है ना डे रेट है। डे रेट में भी इसको जो है ना ये सुबह 6 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक ये 12 कंपनी कुछ देती हैं। जैसे कि कुछ कंपनी मिसाल के तौर पे वो 1250 पर आवर दे रही हैं डे, और डे रेट जो है ना स्टार्ट होता है सुबह 6 से लेके शाम 6 बजे तक। शाम 6 से लेके सुबह 6 बजे तक जो है ना वो नाइट रेट होता है। नाइट रेट जो है ना वो मज़ीद ज़्यादा होता है, वो पाउंड एक्स्ट्रा जो है ना वो पे करते हैं। मिसाल के तौर पे अगर कोई डे रेट पे जो है ना 1250 ले रहा है और रात को जो है ना उसको मिलेगा 1350। इसी तरह सैटरडे जो है ना वो मोस्टली जो है ना उनके रेट होते हैं ऐसे ही 15 पाउंड से लेकर 16 पाउंड 15 पाउंड या ज़्यादातर कंपनियां जो है ना वो 15, 15.5 या 16 पाउंड सैटरडे को देती हैं और संडे को जो है ना वो 18 पाउंड तक ही जो है ना वो देती हैं। तो करना क्या होगा आपने, अगर आपको जो है ना जॉब मिल गई है तो आप कोशिश करें कि वीकेंड जो है ना वो काम करें। तो आप जितना ज़्यादा हो सके इसमें बहुत इजी है कि 12-12 घंटे की जॉब जो है ना वो डेली जो है ना वो मिल जाती है।
अगर हिसाब लगाएं तो सिर्फ अगर संडे को जो है ना, एतवार वाले दिन को आप 18 पाउंड रेट है, आप 12 घंटे की शिफ्ट करते हैं तो ना करते तकरीबन 230 पाउंड जो है ना सिर्फ आपको जो है वो संडे का बन जाता है। तो ऐसे ही सैटरडे जो है ना वो भी आप लंबी शिफ्ट करें तो आपके जो है ना पैसे जो अमाउंट है वो काफ़ी बन जाती है। तो वीक में जो है ना आप एक वीक में 6 दिन काम कर सकते हैं। 6 दिन आप अगर कंटिन्यू काम करें, 12-12 घंटे करें तो आराम से जो है ना वो आपकी वेज जो है ना 1000 पाउंड तक जो है ना वो वीक में जा सकती है। तो क्लास 1 जॉब हासिल करने के लिए वो भी सेम तरीका है जो मैंने आपको ऐप अभी आपको मैंने दिखाया है पहले, उसमें जाएं, उसमें जिधर मैंने लिखा है क्लास 2 उधर क्लास 1 ड्राइवर लिखें और नीचे जो है ना वो सब क्लास 1 की जॉबें जो है ना वो आपको मिल जाएंगी। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो पसंद आई होगी आपको। तो मैं मिलूँगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।